जय साथियों, आप सब लोग कैसे हैं। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं रत्नेश मिश्रा अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एंड स्टेनो सीआरपीएफ की। जैसे कि आप सबको पता है, इसका रिजल्ट आउट हो चुका है। जितने ही बच्चे पास हुए हैं, हमको उम्मीद होगा कि आप सब लोग अपने स्किल टेस्ट, टाइप टेस्ट की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज हम इस वीडियो में जो बात करेंगे कि आपके टाइपिंग टेस्ट का एक्यूरेसी कितना होना चाहिए, आपका एरर कितना जो है माफ होगा, आपका डिडक्शन कितना होगा, इसमें फंड कौन सा यूज होगा। हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारी जो भी लेटेस्ट वीडियो हो वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बात करें हम फंड की, तो इसमें जो हिंदी का फंड होगा वो मंगल फंड होगा और जो इंग्लिश का फंड होगा उसमें कोई डिसाइड नहीं। आपका रोमन भी हो सकता है, कमेंस भी हो सकता है। कई बच्चों का क्वेरी था कि सर हम फॉर्म फिलअप करते समय हिंदी या इंग्लिश में मिस्टेक हो गया कि हम कौन से उस पे टाइप टेस्ट देंगे, किस वर्जन में देंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जब आप फॉर्म फिलअप किए होंगे उस समय आपसे ऑप्शन मांगा गया होगा कि आप हिंदी में टाइप करना चाहते हैं या इंग्लिश में। बट 2016 वाले एग्जाम में देखा गया था कि एग्जाम सेंटर पे आपको जाने के बाद भी आपसे ऑप्शन मांगा जाता था कि आप इंग्लिश में टाइप करेंगे या हिंदी में। बात करें इसमें सॉफ्टवेयर की, तो इसमें MS वर्ड यूज होगा। इसमें बैक स्पेस बिल्कुल ही नहीं यूज होगा। बैक स्पेस को लॉक कर दिया जाएगा जिससे कि आप उस पे बैक स्पेस को यूज ना कर सकें। इसमें सबसे जो ध्यान देने वाली बात है कि आपको हिंदी में कितने वर्ड आपको टाइप करने होंगे। 1 मिनट में आपको 30 वर्ड, हाँ 1 मिनट में आपको 30 वर्ड टाइप करने होंगे और 10 मिनट में आपको 300 वर्ड आपको हिंदी में टाइप करने होंगे। इसमें 5 वर्ड मिला करके एक लेटर तैयार होता है। जैसे मान लीजिए IS इज ARE, IS 2 वर्ड हो गया, ARE 3 वर्ड, तो 2 और 3 5, ये 5 वर्ड मिला करके एक लेटर तैयार होता है जो कि आपका 300 वर्ड में ये आप काउंट कर सकते हैं। 5-5 वर्ड का एक एक लेटर आपका तैयार होगा इस चीज से। और इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपको 350 यानी 1 मिनट में 35 वर्ड और 10 मिनट में 350 वर्ड आपको टाइप करना होगा। इंग्लिश में फंड कोई डिसाइड नहीं है, लेकिन हिंदी में फंड डिसाइड है। हिंदी में मंगल फंड पे आपका टाइप टेस्ट होगा। तो बात करें कि आपका एरर कितना माफ होगा। आपका एरर 5% आपकी गलती माफ हो जाएगी। मान लीजिए आपका स्पीड 40 वर्ड प्रति मिनट है, तो आप 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप करेंगे। 400 वर्ड अगर टाइप करते हैं आप, तो आपका 5% मान लीजिए गलती माफ हो जाती है, तो आपका 35 पे आकर के आपका एक्यूरेसी रुक जाएगा। तो यानी कि दैट मीन्स आप पास हो। लेकिन अगर उस 5% से ऊपर अगर आप एक भी गलती करते हो तो उसमें एक गलती का आपको 10 वर्ड जो है कि माइनस किया जाएगा। तो मान लीजिए कि आप 6 गलती कर दिए, तो 10 × 6 = 60, यानी आपका 60 वर्ड आपका माइनस हो जाएगा। तो 40 वर्ड में से आप जो है 6 माइनस कर दिए तो 34 का आपका स्पीड आ जाएगा। इसका मतलब कि आप फेल हो जाएंगे। इसलिए आपको कट ऑफ मायने नहीं रखता है, मेरिट लिस्ट मायने नहीं रखती है। जो सबसे इंपॉर्टेंट और अहम रोल अदा करेगा वो स्किल टेस्ट में आपका एक्यूरेसी आपको रखना पड़ेगा। आपको यह ध्यान रखना है कि हमारी जो एक्यूरेसी है टाइप टेस्ट की वो 95% से कम ना हो। अगर आपकी एक्यूरेसी कम रहेगी 95% से, तो आपको डिस्क्वालीफाई होने के ज्यादा चांसेस रहेंगे। इसलिए आप स्पीड पे थोड़ा कंप्रोमाइज कर सकते हैं, बट एक्यूरेसी मत कंप्रोमाइज करिए। एक्यूरेसी आप अपना गलत मत करिए। आप स्पीड थोड़ा कम भले रखिए, लेकिन जो है कि सही वर्ड टाइप करिए। तो उम्मीद करते होंगे कि हाँ, ये हमारा जो वीडियो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। आई होप कि आपको अच्छा लगा हो। इस हमारे वीडियो को
ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। और लगभग इसमें सारी चीजें जो स्किल टेस्ट से संबंधित है सारी चीजें हमने कवर किया है। फिर भी अगर आपको लगता है कुछ क्वेरी है, हमसे कुछ छूट गया है स्किल टेस्ट से रिलेटेड, तो आप हमको मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।